दुनिया के ओ ऐसे भाई, जानवर जो धरती से ये विलुप्त हो कैसा गए और जानवर उनकी है? आवाज आज भी जैसे जिंदा देख है। सकते नंबर वन, वूली हैं मैमथ। दोस्तों, वूली ये मैमथ आज मैमथ के पहले हाथियों हुआ के करते मुकाबले थे, अभी काफी बड़े विलुप्त और हो चुके हैं खतरनाक हुआ दुनिया करते से। थे, क्योंकि किसी भी जैसे ये जानवर का देख शिकार सकते हैं बड़ी ही हाथी को, आसानी से कर लेते थे। और ये रही क्या इनकी आवाज़ सुनी है आवाज। अभी है, बहुत खतरनाक आवाज़ है। ये नंबर रही टू, डायक टी-रेक्स, वुल्फ। ये अपने नाम की तरह ही काफी सबसे भयानक हुआ खतरनाक। करते थे। उस समय इन भेड़ियों का शिकार करना किसी भी जानवर के बस की बात नहीं थी। और ये रही वाओ, इनकी आवाज। नाइस। ओ भाई, ये कैसा नंबर जानवर है? थ्री, टीरैक्स। जैसे ये दोस्तों, देख 6 से सकते 7 हैं करोड़ साल पहले टी-रेक्स, पाए जाने वाले टीरैक्स को डायनासोर की इसकी दुनिया और आवाज़ इस बहुत धरती का राजा खतरनाक माना है। जाता था। इनका वजन 2 पहले हुआ हाथियों से भी करता था, ज्यादा अभी हुआ विलुप्त हो करता चुका था। है ये और ये दुनिया रही से। इनकी आवाज। सब्सक्राइब, लाइक वैसे करें। आपको इनमें से सबसे डरावनी आवाज किसकी लगी, कमेंट करके जरूर बताना।